हे गाईज वेलकम बेक टू माई चैनल दोस्तो आजकल अधिकांस लोग बज़र बढ़ने की समस्या से परिसान हैं जंक फूट जादा खाने से और दूसी पढ़ियावरन से हमारी इम्मेनिटी कमजोर होती जारी है जिसका कारण हमारी बॉड़ी में टॉक्सिन का बढ़ना भ आपको हाइडरेट रखता है गर्मियों में पानी पीना और जादा जरूरी है क्योंकि इससे ही अमारी बॉड़ी की सारी इंप्योर्टी बाहर निकलती है अगर आप पानी को टेस्टी और हेल्दी बना कर पीएंगे तो आपको पीने में अच्छा भी लगेगा और यह आप बॉड़ी को डिटॉक्सिफाई करता है जिससे हमारी बॉड़ी के सारे टॉक्सिंस बहार निकल जाते हैं और हमारी बॉड़ी इनर्जेटिक फिल करती है इससे हमारा डाजेस्टिम सिस्टम भी क्लीन होता है जिससे हमें कब्स या एसिड़ी की प्रॉब्लम भी कभी नहीं और एलर्जी से भी बचाता है दोस्तों इसे बनाना बहुत ही आसान होता है आप इसे घर पड़ी बहुत आसानी से बना चकते हैं इसकी सबसे अच्छी बात यह है यह बजार में मिलने वाले किसी भी ड्रिंक से सस्ता होता है और आप budget friendly भी होता है इसे बनाने के लिए आपको जिस भी फल और सबजी के combination से इसे बनाना हो पहले उसे पत्चे-पत्चे slice में काटे और बोतल में भर ले फिर उसके उपर पानी डाले और 7-8 गंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दे ऐसा करने से fruit और vegetable के साड़े benefits इसमें घूल जाते हैं आप इसको अपने पूरे दिन के normal water से replace कर सकते हैं जब भी जग में पानी कम हो जाए तो आप इसको वापस से normal water से fill कर लें आप इसे freeze में ठंडा करके भी पी सकते हैं ये drinks पूरी तरह से fat free होते हैं और इसमें calorie की मात्रा बहुत ही कम होती है जैसे आप watermelon, strawberry और mint को मिला सकते हैं आप honey और lemon को भी मिला सकते हैं आप cucumber, lemon और mint को मिला सकते हैं आप apple, cinnamon और lemon को मिला कर भी detox water बना सकते हैं या फिर आपको kiwi का flavor पसंदो तो आप kiwi, strawberry और mint को मिला कर भी detox water बना सकते हैं दोस्तों आपके घड़ में जो भी सबजी या फल अविलेबल हो आप उसको बस चोटे-चोटे slice में cut करें और 7-8 गंटे के लिए water में infuse होने के लिए छोड़ दें और जब भी आपको प्यास लगे आप अपने normal water से इस detox water को replace करें I hope आपको ये वाले वीडियो पसंद आया हो अगर हाँ तो please मेरे चैनल को subscribe करें इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें